एक खांसी की दवाई देना। खांसी? हाँ जी। ये लो जी। कितने की है? 100 रुपए की। 100 रुपए की। इससे छोटी है? हाँ छोटी भी है। ये लो जी। ये कितने की है? 50 रुपए की। 50 रुपए की। इससे छोटी है? नहीं इससे छोटी नहीं आती। अच्छा तो एक काम करो, जी। ये लो 2 रुपए और इसमें से ना एक ढक्कन दे दो। एक मैं शाम को ले जाऊंगी। रखो 2 रुपए।